कंस्ट्रक्शन साइट हमारी 2311 जिसकी आज लीन है। लीन क्या होता है इसी वीडियो के एंड में मैं बताता हूँ, लेकिन लीन करने से पहले हमने जिन जिन टास्क को परफॉर्म किया था उसमें नंबर 1 हमारी मैनुअल ट्रेंचिंग थी, नंबर 2 हमारी एक्सकवेशन थी, नंबर 3 लेवलिंग थी, नंबर 4 पे हमारी कंप्लीशन थी एंड नंबर 5 पे हमारा टर्माइट स्प्रे था और अभी लीन है। लीन बेसिकली क्या होता है, कच्चा करना होता है। हमारा जो भी हमने एक्सकवेशन की, लेवलिंग की, कंप्लीशन की, उसको हमने कच्चा करके लेवल बना देंगे। और उसमें क्या क्या चीज़ें हमारी इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं, नंबर 1 हमारी मिक्स हो रहा है, नंबर 2 सीमेंट हमारे बैग आ चुके हैं, नंबर 3 पानी लाइन है। कुछ ही देर में इंशाल्लाह लीन स्टार्ट हो जाएगी। इस विला की इंशाल्लाह फिनिशिंग तक के स्टेज की वीडियो आपको अपडेट करता रहूँगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।